आज हम लोग एक छोटा सा इंटरव्यू करने जा रहे हैं उन बच्चों के साथ जो बच्चे अभी मेरिट लिस्ट में आए हैं सैनिक स्कूल के। बेसिकली ये वीडियो हम इसलिए बनाना चाहते हैं ताकि बच्चों को बता सके कि सैनिक स्कूल क्वालिफाई करना कितना इजी है या RIMC का रिटर्न एग्जाम भी कितना इजी है। तो मैं इन्हीं बच्चों से पूछता हूँ कि इनको कैसा लग रहा है, इन्होंने अभी सैनिक स्कूल का एग्ज़ाम निकाला है और इनमें से कुछ बच्चे हैं जिन्होंने RIMC का भी एग्ज़ाम रिटर्न क्वालिफाई किया था, तो मैं उनसे भी आप लोगों को रूबरू करवाऊंगा। ठीक है, तो मेरा पहला सवाल आयुष बगुना से है। आयुष बेटा, हाउ डू यू फील दैट यू हैव क्वालिफाइड दिस एग्जाम सैनिक स्कूल? आई फील डिलाइटेड ऑन क्वालिफाइंग द रिटर्न एग्जाम ऑफ सैनिक स्कूल। दिस ऑल हैज बीन मेड पॉसिबल बिकॉज आई हैव पेड माय अटेंशन टुवर्ड्स माय सब्जेक्टिव अप्रोच एंड ऑल टुवर्ड्स माय पर्सनालिटी डेवलपमेंट। मैथ्स, इंग्लिश, social studies, intelligence, all these subjects were all a part of my favorite ones, and so I paid a lot of attention towards them, and so I built them up, and so I qualified the written exam. However, Defence Officers Academy has also played an indispensable role in my qualification. Defence Officers Academy helped me in various ways. The teachers, the environment that Defence Officers Academy provides me is one that I would never get anywhere else. So I think that Defence Officers Academy is what has and my efforts are what have made me qualify this written exam. Okay, so one more question I want to ask from you, which is very important for the students. Basically, they feel personally that this exam is very tough. Now, you have also qualified RIMC, but you were not able to qualify because ultimately your name was not in the merit list, in the final merit list. So what kind of advice do you want to give to the students, those who feel personally that this particular exam is very difficult, RIMC and CENIC? I want to give just this advice that it all depends on your mindset. If you have set it that you are going to qualify, you are going to achieve what you want, then you are surely going to do it. So you have to just set your mind in such a way that yes, I can qualify it. It is an easy exam and I'm capable enough to do whatever I want to do. And ultimately, a proper guidance is what helps you a lot. So I think proper guidance along with a mindset is what helps you conquer everything in the world. Okay, very good. So beta, listen, it's totally your mindset, it's all mental, it's all your mental temperament beta. Agar aapko lagta hai ki you can qualify that particular exam, definitely you'll qualify. Okay, so now mere paas kuch 6th ke bhi bacche hain. Abhi humne Ayush se baat kari, isne 9th ka qualify kiya hai aur ye RIMC qualifier bhi reh chuka hai. Ab main sawal puchunga Keshav Tiwari se. इसने इसका फर्स्ट अटेम्प्ट था, इसने फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्वालिफाइड दिस एग्जाम सैनिक स्कूल, तो इससे मैं पूछता हूँ कि इसको कैसा लग रहा है। ओके केशव बेटा, हाउ डू यू फील दैट यू हैव क्वालिफाइड दिस पर्टिकुलर एग्जाम? सर, आई एम वेरी एक्साइटेड टू क्वालिफाई दिस एग्जाम एंड एवरीवन इन माय होम इज वेरी हैप्पी एंड आई एम वेरी आल्सो एक्साइटेड। सो आपको क्या लगता है, व्हाट played a very important role majorly in this particular exam? सर, माय प्रैक्टिस एंड डिफेंस ऑफिसर्स एकेडमी प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। Okay, so you want to say that coaching was important and but you practice a lot, no? Okay, basically you were here for RIMC. So yes. What you will do next, you will join Scenic School or you will prepare for RIMC here? Sir, I will join Scenic School and prepare for RIMC also. So you will prepare there only? Yes. In the academy for RIMC also? Very good. So basically you want to join RIMC later? Yes, on. Sir. Okay, very good. Okay, so now there is one another champ with us. He is also selected for class 6 Scenic School. Okay, so we have Mohit with us. Mohit, beta, kaisa lag raha hai aapko ghar pe, kaisa reaction hai? Theek hai, aapke marks bade acche hain. Agar dekha jaye to aapne yahan ke bachcho pe top kiya hai. Sir, I am feeling good and my all family members are very happy with me. तो आपने पहला ही attempt अपना सैनिक स्कूल का निकाला और यहाँ के बच्चों पे, डिफेंस ऑफिसर्स एकेडमी के बच्चों पे आपने टॉप भी किया है, तो आपको क्या लगता है, आप क्या कहना चाहोगे कि कैसे, कितनी मेहनत करी आपने? बच्चे ये जानना चाहते हैं कि हाउ मच यू वर्क हार्ड एंड बेसिकली व्हाट वर योर स्ट्रेटजीज, कैसे आपने पढ़ाई करी, क्या कहना चाहोगे बच्चों को, क्या बताना चाहोगे? सर, मैंने बहुत प्रैक्टिस की एंड सर कोचिंग ने सर मेरे को बहुत हेल्प की एंड सर ऑल टीचर्स ऑफ DOA सर हेल्प मी एंड सर आई सॉल्व दी सर RIMC क्वेश्चंस
अपने आरएमसी के क्वेश्चंस भी सॉल्व करें, वेरी गुड बेटा। तो आप बेसिकली आरएमसी के लिए यहाँ पर आए थे, तो आपका सैनिक स्कूल क्वालिफाई हो गया, अब क्या करेंगे आप, सैनिक स्कूल ज्वाइन करेंगे या आरएमसी की प्रिपरेशन कंटिन्यू करेंगे? सर आई जॉइन द सैनिक स्कूल एंड सर देन आई प्रिपेयर फॉर आरएमसी फ्रॉम सैनिक स्कूल इटसेल्फ। तो ये बच्चे भी सेम कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि हम सैनिक स्कूल ज्वाइन करेंगे और सैनिक स्कूल से ही हम लोग आरएमसी की तैयारी करेंगे। तो वेरी गुड बेटा, तो आपको लगता है कि हो जाएगी तैयारी वहाँ से? कॉन्फिडेंस है अंदर? यस सर। हाँ वेरी गुड, दिस कॉन्फिडेंस इज रिक्वायर्ड फ्रॉम योर साइड। ठीक है, तो बहुत सारे बच्चे हैं जो सैनिक स्कूल के एग्जाम क्वालिफाई करते हैं और वहाँ से भी आरएमसी निकालते हैं। ठीक है, ओके। सो अब एक लास्ट कैंडिडेट, ओके, लास्ट बट नॉट द लीस्ट वी हैव अक्षय जोशी विद अस। इन्होंने नाइन्थ का सैनिक स्कूल का अटेम्प्ट निकाला है, बेसिकली ही वॉज हेयर फॉर आरआईएमसी, लेकिन आरआईएमसी में इंग्लिश में कुछ नंबर से ये बच्चा रह गया था, बट ही वर्कड हार्ड एंड अल्टीमेटली क्वालिफाइड सैनिक स्कूल। बेटा कैसा लग रहा है आपको? सर आई एम वेरी हैप्पी दैट आई हैव क्वालिफाइड द सैनिक स्कूल एग्जामिनेशन। सर बेसिकली व्हेन आई केम हियर इन जून फॉर आरआईएमसी, आई वॉज फोकसिंग ऑन आरआईएमसी ओनली, बट एज आई फेल्ड इन आरआईएमसी एग्जाम बाय in English by 80 marks. So then my mother told me to prepare for Sainik School examination. So sir, then I came again to Defence Officers Academy so that I can prepare for my Sainik School examination. And sir, my labors have reaped their fruit and I have qualified the Sainik School examination. Okay, very good. So what advice do you want to give to all the students, those who feel that this exam is very tough? Well, many children think that Sainik School examination is very tough and they think that only 25 seats per Sainik School. But I want to say that if you practice a lot and if you go on repeating the questions which you have already done, then you will surely be master in those type of questions. And when these questions will come in your paper, you will just think that, अरे यार ये तो मैंने करा था। देन आफ्टर दैट दिस इज द फ्रूट ऑफ योर प्रैक्टिस दैट एंड विच विल हेल्प यू इन द एग्जामिनेशन। सो ऑल आई वांट टू से इज दैट जस्ट प्रैक्टिस ऑल दैट यू कैन एंड दिस विल हेल्प यू टू क्वालिफाई सैनिक स्कूल एग्जामिनेशन। वेरी गुड, सो प्रैक्टिस प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल, दिस ऑल व्हाट ऑल स्टूडेंट्स आर सेइंग। बेटा याद रखना कि यू हैव टू रिपीट इट अगेन एंड अगेन, कम से कम जो मैथ्स का आपका जो सिलेबस है, कम से कम आपके पास 5-6 बार तो आपने पूरा उस सिलेबस कंप्लीट करके एक बार और फिर से रिवाइज करना पड़ेगा। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, प्रैक्टिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ऑल आर एग्री बेटा, प्रैक्टिस इज इंपॉर्टेंट। ऑल आर सेइंग दैट प्रैक्टिस इज इंपॉर्टेंट। सो तो मुझे लगता है कि बच्चों को ये इंटरव्यू बहुत अच्छा लगेगा और बच्चों को कुछ सीखने को भी मिलेगा इसमें कि प्रैक्टिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल सच काइंड ऑफ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स। ठीक है, तो बच्चे आप लोग आरएमसी हो चाहे सैनिक स्कूल हो चाहे आरएमएस हो, कोई सा भी एग्जाम निकाल सकते हो, लेकिन हाँ यू हैव टू फोकस ऑन योर प्रैक्टिस बेसिकली, और आपने कंटिन्यूसली यू हैव टू रिपीट द सेम थिंग अगेन एंड अगेन ताकि उस चीज़ में मास्टरी अचीव हो जाए। क्योंकि जैसे अक्षित ने कहा था कि यार ये तो मैंने किया है, ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं, दिस आई हैव ऑलरेडी डन, तो वहाँ पर सिर्फ आपने अच्छा परफॉर्म करना है। जो भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आए, आपने इतनी प्रैक्टिस करनी है कि वो आपने ऑलरेडी कर रखा हो पहले। ठीक है, तो यही एक मंत्रा है कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्वालिफाई करने का। ठीक है, तो चलो आप लोगों से जल्दी मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन ऑल द बेस्ट।